हाय गाइस, तो आज है डे 2 और आज हम लोगों ने सोचा है कि ज़ू जाते हैं क्योंकि अद्वित को ज़ू घूमने का बहुत ज़्यादा मन था। तो आज हम लोगों ने ज़ू घूमने का प्लान किया है। मैं भी आपको दिखाती हूँ पटना का ज़ू कैसा है और क्या क्या एक्सप्लोर करने के लिए मिलता है, क्योंकि मैं बहुत पहले गई थी। अभी जाके देखती हूँ क्या क्या चेंजेस। हम निकल चुके थे और लकीली ज़्यादा भीड़ नहीं थी, क्राउडेड नहीं था, क्योंकि ऑफिस आवर उस टाइम पे नहीं था। और मैंने ज़ू में एक चीज़ देखा, सबसे पहले एंट्री करते हैं कि पार्किंग जो पार्किंग स्पेस बनाया था काफ़ी सही बनाया था। आपको बाहर पार्क करने की या ज़्यादा चलने की ज़रूरत नहीं है। ये पार्किंग स्पेस था जो बन ही रहा था, बट आप उसमें पार्क कर सकते हो। तो ये एरिया था जहाँ पे आप अपनी कार पार्क कर सकते हो, जो सही था। सो गाइस, फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं ज़ू। अजित को घूमने का बहुत मन था। ये मेरी मम्मी है जो पीछे से देख रही है, उसके लिए स्ट्रेंज लग रहा है। और देखते हैं आगे कैसा क्या क्या रहता है और मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगी। बहुत टाइम पहले आई थी, अभी तो पता नहीं क्या चेंजेस आ गए होंगे, कितना कुछ बदल गया होगा। सो लेट्स सी। तो यहाँ से थी एंट्री पे आज ज़्यादा क्राउडेड नहीं था, क्योंकि हम अर्ली मॉर्निंग आए थे, अराउंड 9-9:30 आए थे। तो ज़्यादा भीड़ नहीं थी। जब हम निकल रहे थे तो भीड़ होना स्टार्ट हुआ था। और हम लोगों ने एक्चुअली ऑनलाइन टिकट बुक किया था। तो यहाँ बस आपको उसे वो कोड दिखाना होता है और आप अंदर एंट्री कर सकते हो। तो सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑनलाइन की थी। और यहाँ पे अद्वित आ चुका था और वो सीधा मुझे एनिमल्स देखने हैं। पेशेंस उसमें बिल्कुल भी नहीं हो रहा था कि कहाँ क्या क्या है देखने के लिए। तो हमने क्या किया था, इतना पैदल चलना, वो भी गर्मी में और विथ टॉडलर, इट्स नॉट पॉसिबल। मम्मी भी साथ में थी। तो हम लोगों ने क्या किया, ये बग्गी जैसा है वो लिया। और यहाँ पे था, हम लोगों ने पूरा बुक कर लिया था इसे, जो अराउंड 600 और 700 ऐसा कुछ प्राइस दिया था पूरा बुकिंग का। और इस पे 1 घंटे के लिए घुमाते। आपको क्राउड में भी खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है। और जहाँ पे जो स्पॉट है वहाँ पे वो रोकेंगे, आपको दिखाएंगे और आप 1 घंटे में पूरा ज़ू कवर कर सकते हो। तो ये मुझे सबसे सही चीज़ लगा, क्योंकि इतना ज़्यादा चलना इज़ नॉट पॉसिबल, वो भी इतनी गर्मी में। तो ये सबसे अच्छा लगा हमें। और इसके साथ ही वो जहाँ जहाँ पे स्पॉट था, जहाँ जहाँ पे दिखाने की चीज़ थी, सारे एनिमल्स सब कुछ कवर किए। अगर आपको कहीं पे रुक के कुछ खाना पीना है तो वो भी आप कर सकते हो कैंटीन कैफेटेरिया में। तो फिलहाल हमने वहाँ पे कुछ नहीं खाया था, हमारा बाहर खाने का प्लान था। तो ये सारी चीज़ें हैं और आप आगे इंजॉय करो वीडियो। गाइस, तो अद्वित गया है स्नेक हाउस देखने। डेफिनेटली मैं नहीं जा सकती, क्योंकि एक ऐसा चीज़ है जिससे मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है, स्नेक से। तो भी स्नेक हाउस देखने गया है, उसके बाद फिर हम आगे जाएंगे। फिलहाल
Prinshu, are you liking it? Yes. Okay. और यहाँ पे अद्वित को होल्ड करना था मेरा बैग। नहीं मम्मा आई विल होल्ड इट। और थोड़ी देर बाद वो थक गया, बोला नो आई कांट होल्ड इट एनी मोर मम्मा, यू कैन टेक इट बैक। तो ये सारी चीज़ें हुई और फिर आगे भी हम थोड़ा घूमे और उसके बाद फिर हम घर की तरफ निकल गए थे। सो होप टू लाइक दिस वीडियो। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच।